आज हम बात करने वाले हैं टसन DMR टैबलेट के बारे में। यह सूखी खांसी में बहुत ही अच्छा काम करती है। टसन DMR एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी में किया जाता है। यह एलर्जी जैसे लक्षणों में, जैसे कि छींक, नाक बहना, आंखों से पानी आना, आँख, नाक, गले में खुजली होना और नाक बंद होने में राहत देती है। यह जमे हुए कफ को या बलगम को बाहर निकाल देती है, जिससे हमें काफ़ी आराम मिलता है। यह टसन DMR नाम से हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। यह मेडिसिन खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी मानी जाती है।